कुत्ता रॉकी पहाड़ों की सैर पर निकला था। चारों तरफ बर्फ ही बर्फ थी। एक गहरी खाई के पास एक छोटा पांडा बर्फ में फंसा हुआ था। रॉकी ने बिना सोचे समझे अपनी पूंछ से उसे खींचकर ऊपर निकाला। पांडा ने थरथराते हुए रॉकी को गले लगा लिया। अचानक तेज बर्फीला तूफान आया। रॉकी रास्ता भूल गया। पांडा उसे ढूंढते ढूंढते आया और गर्म गुफा में ले गया। दोस्ती में रास्ते भटक भी जाएं, दिल कभी नहीं भटकता।